जंगल में एक उचे पेड़दाच पर एक अबाबील पक्षी रहता था। उसके पंख, रंग, बिरंगे और सुन्दर थे जिस पर उसे बद्धा घमंड था। वह खुद को दुनिया का सबसे सुन्दर पक्षी समझता था। इस कारण हमेशा दूसरों को नीचा दिखाने की क कोशिश करता रहता था। एक दिन कहीं से एक काला कौवा आकर उस पेड्यच की एक डाली पर बैठ गया, जहां अबाबील रहता था। अबाबील ने जैसे ही कौवे को देखा, तो अपनी नागभौसिको धाते हुए कहने लगा। सुनो, तुम कितने बदसूरत हो, पूरे के पूरे काले, तुम्हारे किसी भी पंक में कोई रंग नहीं है, मुझे देखो मेरे रंग बिरंगे पंको को देखो, मैं कितना सुन्दर हूँ। कौवे ने जब अबाबील की बात सुनी तो बोला, कहतो तुम ठीक रहे हो, मेरे पंक काले हैं, तुम्हारे पंको जैसे रं उसके रंग बिरंगे और सुन्दर पंकों को देख कर कौवा मंत्र मुग्ध हो गया, मान लो कि मेरे पंक तुमसे बहतर हैं, अबाबील बोला, वाकई तुम्हारे पंक दिखने में मेरे पंकों से कहीं अधिक सुन्दर है, लेकिन मेरे पंक ज्यादा बहतर है क्योंकि ये हर मौसम में मेरे साथ रहते हैं, और इनके कारण मौसम चाहे कैसा भी हो, मैं हमेशा उडडड़ी एच पाता हूँ, लेकिन तुम ठंड के मौसम में उडड़डी एच नहीं पाते, क्योंकि तुम्हारे पंक जडड़ी इच जाते हैं, मेरे पंक जैसे भी हैं वो मेरा साथ कभ बुरे हर वक्त पर आपके साथ रहेगा और आपका साथ देगा। वहीं मौका परस्त दोस्त अपना मतलब साध कर बुरे वक्त में आपको छोड़ कर चला जाएगा।